नमस्ते दोस्तों, आज की इस धमाकेदार वीडियो में हम लेकर आए हैं दो सबसे खतरनाक कस्टम मॉडिफाइड ट्रक्स का रियल कंपैरिजन टेस्ट। इस वीडियो में आप देखेंगे कौन सा ट्रक सबसे फास्ट है, कौन सबसे ज्यादा लोड लेकर स्पीड जाता है, किस ट्रक का ब्रेकिंग सिस्टम सबसे सेफ है और आखिर में कौन बनेगा अल्टीमेट विनर। वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। तो चलिए बिना देरी करें वीडियो को स्टार्ट करते हैं।